بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے دوستو سب خیر و عافیت سے ہوں گے. آج دوستو ہمارا سنگلل انگلش کا یا ڈیٹا سٹرکچر اینڈ الگوریتھم کا لیکچر نمبر 10 ہے, جس میں ہم نے سنگلل انگلش جو ہے ٹاپک سٹارٹ کیا ہوا ہے اور اس کا آج لاسٹ ٹاپک ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ہم لیکچر 11 میں ڈبل انگلش ود دا ہیلپ آف سورس کوڈ جو ہے سٹارٹ کرنے والے ہیں. دوستو اس ویڈیو کے اندر جو ہماری چیز رہ گئی ہے وہ ہے ڈیلیٹ ریکارڈ. اوکے, کوئی اگر ویلیو آپ نے فار ایگزامپل کوئی نوٹ اگر ڈیلیٹ کرنی ہو سنگلل انگلش میں سے, تو وہ کیسے ہم ڈیلیٹ کرتے ہیں, وہ چاہے فرسٹ نوڈ ہو چاہے آپ کی لاسٹ نوڈ ہو یا مڈ والی کوئی بھی نوڈ ہو. اوکے, تو اس کے لیے دوستو ہم یہاں پہ ایک فنکشن بنا لیتے ہیں ڈیل کے نام سے. اوکے, تو پچھلی اگر ویڈیو دوستو آپ نے نہیں دیکھی, کیونکہ جو بیسک کنسیپٹ ہے وہ ہر ویڈیو میں سکھانے سے ویڈیو ذرا لینتھی رہتی ہے, تو آپ سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ آپ پلیز ساری میری پریویس ساری ویڈیو دیکھ لیں, تاکہ آپ کو جو پیچھے والے بیسک کنسیپٹ ہیں اگر وہ آتے ہوں گے دین آپ کو ڈیلیٹ کے فنکشن کی سمجھ آئے گی. ادروائز آپ کو ڈیلیٹ کی کیسے ڈیلیٹ نوٹ کرتے ہیں اس میں تھوڑا سا ٹرکی کام ہوگا. اوکے, پریویس سب کام ہوگی نہیں سب, تو اگر آپ کو بیسک آتا ہوگا تو ٹرکی بھی آپ کو جلدی سمجھ آ جائے گا, ورنہ ادروائز آپ کو کوئی سمجھ نہیں آئے گی. تو آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ پریویس ویڈیو دیکھ لیں, تاکہ آپ کو اچھے طریقے سے ڈیلیٹ کے فنکشن کی سمجھ آ سکے. اوکے, اور اگر آپ نے ساری میری ویڈیوز پریویس دیکھی ہوئی ہیں لیکن اس کے ڈیٹا سٹرکچر اینڈ الگوریتھم کی, تو موسٹ ویلکم دوستو. تو اب ہم جو ہے نا اس کے اوپر چلتے ہیں, اور اب میں نے اس کو وہاں پہ دیکھیں پروٹوٹائپ پاس کر دیا ڈیل کے نام سے. میں نے ایک فنکشن کلاس کے اندر میں نے ایک فنکشن بنا دیا جس کا میں نے پروٹوٹائپ وہاں پہ لکھ دیا. اوکے, تو اگر ہم کسی فنکشن کو صرف ڈکلیئر کریں دوستو, اس کو ڈیفائن نہ کریں, تو اسے ہم کہتے ہیں پروٹوٹائپ. اوکے, دین میں اس کی ڈیفینیشن کہاں کروں گا, کلاس کی باڈی سے باہر. اوکے, تو میں یہاں آ گیا مین کی باڈی سے پہلے, اور یہاں پہ آ کے دیکھیں میں نے ریٹرن ڈیٹا بتائی, دین کہ یہ فنکشن جو میں ڈیفائن کرنے لگا ہوں یہ کس کلاس کا, یہ سب اس کلاس کا ہم نام بولتے ہیں. تو سنگلی انڈر اسکور لنک لسٹ دین ریزولیوشن آپریٹر, اور اس کے اندر ڈیل نام کا فنکشن ہے, میں نے کہا اسے کال کر دو. دین یہ کام کرنے کے بعد سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, یہاں تک کلیئر. دین اس کے بعد سب سے پہلے ہم یہ کام کرنا ہے, سب سے پہلے اس فنکشن میں آتے ہیں, ہم نے سسٹم کلیئر اسکرین پریویس ساری اسکرین کلیئر کرنی ہے. کلیئر ہو گیا, اب ہم جاتے ہیں اور اپنے کنٹرول پینل کے اندر ایک نئی آپشن ایڈ کرتے ہیں ڈیلیٹ ریکارڈ کی. اوکے, تو یہ دیکھیں اپ ڈیلیٹ ریکارڈ کے بعد ہم یہاں پہ نئی ایک آپشن ایڈ کر لیتے ہیں سی آؤٹ. دیکھیں دوستو میں آپ کو ساتھ ساتھ ایک پراپر سنگلل انگلش کا پروجیکٹ بھی بنانا سکھا رہا ہوں. اوکے, تو تاکہ ہمیں دوبارہ سے محنت نہ کرنی پہ پروجیکٹ بنانے کے لیے. تو جن اسٹوڈنٹ کی خواہش تھی کہ ان کو پروجیکٹ بنانا آئے سنگلل انگلش کا, ان کے لیے اب آسانی ہوگی کہ میں اس کو ان کو ساتھ ساتھ یہ پروجیکٹ بھی بنانا سکھا رہا ہوں. تو یہ کنٹرول پینل ہے, اس کے اندر ساری آپشنز موجود ہیں. اوکے دوستو, اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے, تاکہ اس طرح کی چھ انفارمیٹیو ویڈیو جب میں اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. تو یہاں پہ دوستو اپڈیٹ کے فنکشن کے بعد میں ایک نیا کیس ایڈ کر لیتا ہوں, سکس کیس سکس, جس کے اندر میں ایس ڈاٹ کے ایس جس کلاس کا آبجیکٹ ہے اس کے اندر جو ڈیل نام کا فنکشن ہے اسے کال کرو, دین اسے بریک کر دوں گا میں. اوکے, یہ کرنے کے بعد اب جو ایگزٹ والا فنکشن ہے اس کی اب ہماری نمبرنگ چینج کرنی ہے, اور اس کا نمبر کیا ہے 7, تو ہم اس کو نمبر دے دیتے ہیں 7. یہاں تک کلیئر, دین اوکے. تو یہ دوستو ہمارا کنٹرول پینل آلموسٹ آج کمپلیٹ ہو چکا ہے. اوکے الحمدللہ, اب ہم چلتے ہیں اور جا کے صرف ڈیلیٹ کا جو فنکشن ہے اس کے اندر جا کے کوڈ لکھتے ہیں, اور ہمارا سنگلل انگلش کا آج کا پروجیکٹ کمپلیٹ آج کی ویڈیو کے بعد. اوکے, تو یہاں پہ دوستو میں دو ویریبل بناؤں گا, انٹ این این, وہ ویریبل ہے جس میں یوزر سے وہ ویلیو لوں گا جو اس نے ڈیلیٹ کرنی ہے, دین کاما, دین یہاں پہ ایک کاؤنٹ کے نام سے میں ویریبل لوں گا اسے اکول ٹو 0 کر دوں گا, جو یہ ہیلپ کرے گا. اگر کاؤنٹ کی ویلیو 0 ہوگی تو میں سمجھوں گا کہ مجھے ویلیو مل گئی ہے, اگر کاؤنٹ کی ویلیو سوری اگر کاؤنٹ کی ویلیو 0 ہوگی تو میں سمجھ جاؤں گا کہ مجھے ویلیو نہیں ملی. اوکے, اور اگر کاؤنٹ کی ویلیو پلس پلس ہوگی انکریمنٹ کر دیں گے ہم, تو دین ہمیں ویلیو اس کا مطلب ہے مل گئی ہے. تو دوستو کاؤنٹ جو ویریبل ہے یہ اصل میں ہمیں ہیلپ کرے گا یہ فائنڈ کرنے میں کہ ہمیں ویلیو جو ہم نے ڈیلیٹ کرنی ہے وہ ملی ہے کہ نہیں ملی. اوکے, دین اس کے بعد میں یہاں پہ ایف کی کنڈیشن لگاؤں گا, اور یہ چیک کروں گا کیا ہیڈ نوٹ کے پاس کوئی ایڈریس ہے. آپ کو پتا ہے ہیڈ پوائنٹر کیا ہوتا ہے, تو یہ آپ کے پاس سنگل لنک لسٹ ہے, اس کے اندر ہیڈ پوائنٹر وہ ہوتا ہے جس کے پاس فرسٹ نوٹ کا ایڈریس ہوتا ہے. اگر ہیڈ نوٹ کے پاس کوئی ایڈریس ہے اس کا مطلب ہے لنک لسٹ کے اندر کوئی نہ کوئی نوٹ موجود ہے, لیکن اگر ہیڈ نوٹ کے پاس کوئی بھی ایڈریس نہیں ہے اس کا ایڈریس نل ہے, تو اس کا مطلب ہے لنک لسٹ ایمپٹی ہے. تو میں چیک کیا, میں نے کہا اگر ہیڈ نوٹ کی ویلیو اکول ٹو اکول ٹو نل کے تو سی آؤٹ کروا دو. تو یہاں تک کلیئر, لنک لسٹ از ایمپٹی. اس سے پہلے ہم یہاں پہ ایک ہیڈنگ دے دیتے ہیں ڈیلیٹ ریکارڈ. اوکے,
ये करने के बाद दोस्तों एल्स कि अगर ऐसा नहीं है उसके हेड के पास कोई ना कोई एड्रेस है तो देन हम एल्स में चले जाएंगे। एल्स में जाते सर हम क्या करेंगे, फर्स्ट काम ये करेंगे कि सबसे पहले वो वैल्यू पूछेंगे जो हमने डिलीट जो वैल्यू डिलीट करनी है। तो वो वैल्यू हमने लेके एन एन वेरिएबल में सेव कर लिया। ओके यहाँ तक क्लियर। ओके तो यहाँ देखिए हमने एक वेरिएबल बनाया नया एन के नाम से जिसमें हमने वैल्यू लेके सेव कर लिया। फॉर एग्जांपल वो वैल्यू है 20। ओके यहाँ पे हम सारा वैल्यू नोट कर लेते हैं। वो वैल्यू फॉर एग्जांपल उसने यूजर ने दिया कि 20 मैंने डिलीट करना है। ओके और इस वेरिएबल का नाम हमने क्या रखा हुआ है एन। ओके यहाँ तक क्लियर। देन उसके बाद हमने एक और वेरिएबल बनाया हुआ है जिसका नाम हमने क्या रखा हुआ है काउंट। ओके और काउंट के बाद फिलहाल क्या पड़ा हुआ है, काउंट के बाद जो वैल्यू पड़ी हुई है वो है 0। यहाँ तक क्लियर। देन इसका नाम हमने क्या रखा हुआ है काउंट, COUNT काउंट। ओके यहाँ तक क्लियर। ओके तो यहाँ तक क्लियर हो गया। देन नेक्स्ट मूव करते हैं और ये चेक करते हैं दोस्तों यहाँ पे ना डिलीट करने से पहले हमें ये वेरीफाई करना है कि क्या जो नोड जो जो वैल्यू हमने डिलीट करनी है क्या वो वैल्यू फर्स्ट नोड के पास है। क्यों? क्योंकि अगर फर्स्ट नोड की वैल्यू डिलीट हो मीन अगर वो वैल्यू फर्स्ट नोड के पास है इसका मतलब हमने कौन सी नोड डिलीट करनी है, फर्स्ट वाली। तो अगर दोस्तों फर्स्ट वाली नोड डिलीट करनी है तो क्या होगा भला, हेड नोड को हमने हमें किसका एड्रेस, क्योंकि हेड नोड के पास किसका एड्रेस होता है फर्स्ट नोड का। तो अगर फर्स्ट नोड ही डिलीट हो जाएगी तो फिर फर्स्ट नोड कौन बनेगी, ये सेकंड वाली नोड। तो लिहाजा फिर हमें इसका एड्रेस देना पड़ेगा किसको, हेड नोड को। तो लिहाजा हमें सबसे पहले ये वेरीफाई करना है इफ चेक करो क्या जो हेड नोड है जो वो जिसको पॉइंट कर रही है जिस बी नोड को, तो मेरी हेड नोड किसको पॉइंट कर रही है इस फर्स्ट नोड को। ओके तो मैंने कहा जो हेड नोड है वो जिसको भी पॉइंट कर जिस भी नोड को पॉइंट आउट कर रही है उस नोड के अंदर जाओ, अंदर जाके उसके अंदर जो डाटा वाला मेंबर है उसकी वैल्यू चेक करो क्या वो वैल्यू मेरी एन की वैल्यू के इक्वल है। ओके तो फॉर एग्जाम्पल हम फर्स्ट कर लेते हैं फर्स्ट टाइम ये वैल्यू 10 है। ओके ये इक्वल हो जाती है। ओके तो फॉर एग्जाम्पल हम दोनों सिचुएशन देख लेते हैं। ओके तो मैंने आपको दोनों सिचुएशन के साथ करके दिखा देता हूँ कि अगर फॉर एग्जांपल फर्स्ट नोड हो तो फिर क्या होगा। ओके फॉर एग्जांपल 10 है तो देखें अब एन की वैल्यू क्या, डाटा इस फर्स्ट नोड की वैल्यू जिसको हेड पॉइंट आउट कर रहा है क्या उसकी वैल्यू इक्वल है, यस इक्वल है। तो क्या होगा ये फर्स्ट नोड हम चाहते हैं ये डिलीट हो जाती, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा इस हेड नोड को इस दूसरे वाली नोड का एड्रेस देना पड़ेगा। तो इस दूसरे वाली नोड का एड्रेस किसके पास है, इस फर्स्ट नोड के नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाले वेरिएबल के पास। सिंपल मैंने यहाँ पे कहा कि हेड नोड जिसको पॉइंट आउट कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जो डाटा वाला मेंबर है उसको चेक करो क्या वो इक्वल टू है मेरी एन के एन वैल्यू के। ओके अगर तो ऐसी बात है ओके तो फिर क्या करो, यहाँ आप ऐसे भी लिख सकते हो एन को शुरू में ले आओ। ओके कुछ बच्चे ऐसे करेंगे कि हेड को बाद में लिखेंगे और ऐसे भी लिखेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप चाहे एन को शुरू में लिख दें या बाद में लिख दें कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप ऐसे कर लें कि अगर एन की वैल्यू इक्वल टू है हेड नोड जिसको हेड पॉइंटर जिसको पॉइंटर कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जाके उसके जो डाटा वाला मेंबर है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं वो आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। ओके अगर तो ऐसी बात है तो फिर मैंने कहा क्या करो कि फर्स्ट नोड के पास जो एड्रेस है सेकंड नोड का वो किसको दे दो, हेड को दे दो। मैंने कहा यहाँ पे कि हेड को फिर अगर तो ऐसी बात है तो फिर हेड को नया एड्रेस दे दो किसका, कि हेड जिसको पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जो नेक्स्ट अंडरस्कोर एड वाला एड्रेस है वो किसको दे दो, हेड को दे दो। अब देखें दोस्तों अब मैंने कहा हेड को नई वैल्यू दे दो किसकी, हेड जिसको पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जाके जो नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाला वैल्यू है ना नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाले डाटा मेंबर के पास जो भी वैल्यू है वो उठा के इसको दे दो हेड को। तो ऑटोमेटिक हेड के पास ये वैल्यू आ जाएगी 200, लेकिन 200 जब आएगा तो हेड पॉइंट करने लग जाएगा इस एड्रेस को। तो जब इस एड्रेस को पॉइंट करेगा तो मुझे ये वाली नोट डिलीट करनी थी, तो सारी पता इसका एड्रेस मेरे पास होगा तो मैं डिलीट करूंगा ना। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, हेड को नया वैल्यू देने से पहले हेड से वो इस फर्स्ट नोड का एड्रेस मुझे सेव करना पड़ेगा कहीं पे, ये वाला ये फर्स्ट नोड जिसको मैंने डिलीट करना, क्योंकि इसका एड्रेस होगा देन मैं बाद में इसको डिलीट करूंगा ना। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले इस हेड जिसको पॉइंट कर रहा पहले उसके एड्रेस को सेव करना पड़ेगा किसी पॉइंटर में। ओके देन फिर हेड को नई वैल्यू देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं दोस्तों एक नया वेरिएबल बनाऊंगा पीटीआर के नाम से। ओके तो मैं आपके सामने यहाँ पे एक नया वेरिएबल बना लेगा जिसका मैंने नाम रखा पॉइंटर का पीटीआर। देन इसको मैं वैल्यू पहले किसकी दे दूंगा, हेड नोड की। तो हेड नोड के पास फर्स्ट टाइम किसकी वैल्यू है, फर्स्ट नोड की इसकी 100। तो ये लिहाजा इसके पास आ जाएगा 100। तो ये कैसे होगा ये चलते हैं कोड के जरिए के समझते हैं। तो मैंने कहा इफ के अंदर आते साथ सबसे पहले काम ये करोगे कि नई नोड बनाओ, एक नया पॉइंटर बनाओ नोड डाटा टाइप का।
ओके पीटीआर के नाम से, और उसको इक्वल कर दो किसके, हेड के। तो अब देखें जरा, हेड ने अपनी जो फर्स्ट नोड का एड्रेस है वो किसको दे दिया, पीटीआर को। तो आप देखें ये वाली फर्स्ट नोड जिसको मैं डिलीट करना है उसका एड्रेस मेरे पास ऑलरेडी सेव हो चुका है। अब देन मैं दूसरे स्टेप में क्या किया, मैंने कहा अब हेड को जो है इक्वल कर दो किसके, आप यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हैं, हेड को इक्वल कर दो पीटीआर जिसको पॉइंटर कर रहा है उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस की वैल्यू हेड को दे दो। तो क्या होगा भला, पीटीआर किसको पॉइंट कर रहा है, इसको फर्स्ट नोड को, तो इसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस की वैल्यू क्या 200, तो ये 200 किसको मिल जाएगा, हेड को। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे हेड के पास नई वैल्यू आ जाएगी 200, ओके। तो हेड के पास नई वैल्यू आ गई 200, जैसे यहाँ पे आया 200, अब देखें हेड की इस लिंक इस नोड से कनेक्शन कट ऑफ हो गया, कहाँ चला गया, हेड का इसके साथ कनेक्शन बन गया। अब देखें अब ये फर्स्ट नोड बन गया है और ये इसके साथ कनेक्शन कट हो गया, तो अब ये फर्स्ट नोड बन गया, जब ये फर्स्ट नोड बनी तो अब इस नोड को मैं डिलीट कर सकता हूँ इजीली, ओके। तो अब मैं क्या करूँगा, सिंपल दोस्तों यहाँ पे ना डाटा स्ट्रक्चर के अंदर एक कीवर्ड यूज होता है डिलीट का, डिलीट जो क्या करता है दोस्तों आपकी चीज को डिलीट कर देता है, ओके। तो आपने लिखा डिलीट, डिलीट किसको करना, पीटीआर को डिलीट करना, पीटीआर क्यों, क्योंकि पीटीआर ही वो पॉइंटर है जो पॉइंट आउट कर रहा है किसको, इस फर्स्ट नोड को, ओके। दोस्तों असल में डिलीट का फंक्शन लगा करता है वो, आप जिसको डिलीट कर देना उस चीज को परमानेंटली डिलीट कर देता है। अब मुझे ये बताएं, मैं डिलीट कर रहा हूँ पीटीआर को, तो इससे नोड कैसे डिलीट होगी, इससे क्वेश्चन तो फिर आपको ये बनता है नेक्स्ट कि सर आपने तो डिलीट यहाँ पे पीटीआर को किया है, आपने डिलीट तो पीटीआर को किया है, तो डिलीट तो क्या होगा, ये पीटीआर डिलीट होगा, तो जब पीटीआर डिलीट होगा ये नोड तो वैसे की वैसे फिर भी रहेगी। दोस्तों ऐसा नहीं होता, असल में होगा क्या, आपको पता है पीटीआर क्या है, पीटीआर खुद कुछ भी नहीं है, पीटीआर असल में एक पॉइंटर है जो पॉइंट आउट कर रहा है किसको, इस नोड के एड्रेस को। तो जब दोस्तों कोई चीज किसी दूसरी चीज को पॉइंट आउट कर रही होती है तो असल में बैकएंड में डिलीट वही चीज होती है जिसको वो पॉइंट आउट कर रही होती है। जैसे आपको मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कहता हूं कि पीटीआर जिसको पॉइंट कर रहा है ये वैल्यू उसको दे दो, तो क्या होगा भला, पीटीआर आप अगर वैल्यू पीटीआर में सेव करते हो तो क्या वैल्यू पीटीआर में सेव होगी, नो पीटीआर में सेव नहीं होगी, बल्कि वैल्यू कहां जाएगी, पीटीआर जिसको पॉइंट आउट कर रहा है उसके डाटा वाले मेंबर के पास जाएगी, ओके। इस तरह अगर आप उसमें कोई एड्रेस दोगे तो वो उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस के पास जाएगी, ओके। तो बैकएंड में असल में ये होता है कि जब आप किसी पॉइंटर को डिलीट करते हो ना, असल में बैकएंड में वो जिस नोड को पॉइंटर कर रहा होता है ना, असल में वो नोड डिलीट हो जाती है। पीटीआर तो डिलीट होगा ही होगा, मीन ये पॉइंटर तो डिलीट होगा ही होगा, लेकिन इसके साथ वो नोड भी डिलीट हो जाएगी जिसको ये पॉइंट आउट कर रहा है। तो असल में यही चीज वजह है यहाँ पे, तो मैंने कहा डिलीट कर दो पीटीआर को, तो इससे क्या होगा भला, ये पॉइंटर भी डिलीट हो जाएगा परमानेंटली, ओके। तो ये पॉइंटर भी यहाँ से हो गया डिलीट, और इसके साथ साथ ये नोड भी यहाँ से होगी डिलीट, ओके। यहाँ तक क्लियर, देन ये देखें अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि हेड का कनेक्शन जुड़ गया इस नोड के साथ, ये एज अ फर्स्ट नोड बन गया। तो अब देखें आपका एक काम सॉल्व हो गया, ओके। ये काम सॉल्व करने के बाद दोस्तों आपने ये भी करना है, यहाँ पे एक मैसेज भी डिस्प्ले करवाना कि आपकी वैल्यू डिलीट, नोड डिलीट हुई है कि नहीं हुई, ओके। तो नोड इज डिलीटेड, ये करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट आपने स्टेप में क्या करना है, मैंने आपको कहा था कि अगर आपको वैल्यू मिल जाती है, मीन लिंक लिस्ट के अंदर जो एन वैल्यू है अगर वो किसी नोड के साथ मैच कर जाती है, तो आपने क्या करना है, इस काउंट की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर देना ताकि हमें पता चल सके कि हमें वैल्यू मिल गई है, ओके। तो मैं सिंपली यहाँ पे क्या करूँगा, मैं कहूँगा जो काउंट वेरिएबल है उसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दो। यहाँ तक क्लियर, ये करने के बाद दोस्तों लेकिन अगर मेरी जो वैल्यू जो मैं डिलीट करनी है अगर वो फर्स्ट नोड के साथ मैच नहीं करती है, यहाँ पे दोबारा मैं एक नोड बनाता हूँ, ओके, क्योंकि ये तो पहला कंसेप्ट था, ओके। अब दोबारा से एक नई नोड बनाते हैं, अब एक दूसरा सीन देखते हैं। दूसरा सीन ये है, फॉर एग्जांपल जो मैंने वैल्यू डिलीट करनी है वो फर्स्ट नोड के पास नहीं है, क्योंकि फर्स्ट नोड हमने ऑलरेडी इस कंसेप्ट देख लिया कि अगर वो फर्स्ट नोड के पास होती तो हमने कंसेप्ट देख लिया, ओके। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम लिख देते हैं 20 के, दो वो फर्स्ट नोड के पास नहीं है बल्कि किसी और नोड के पास है, ओके। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम दोबारा से ये कर देते हैं, हेड नोड के पास दोबारा से एड्रेस ले आते हैं 100, ओके। तो यहाँ तक क्लियर, अब मैं दूसरे कंसेप्ट के साथ आपको समझाता हूँ, तो 100, ओके। तो अब देखिए मैंने कहा इफ अगर हेड जिसको पॉइंट कर रहा है अगर उसके डाटा के साथ डाटा वाली वैल्यू के साथ अगर मेरी एन की वैल्यू मैच करती है कि नहीं करती, तो आप देखें क्या ये मैच कर रही है 20 फर्स्ट नोड के साथ, नो, इसका मतलब है फर्स्ट नोड डिलीट नहीं होनी है, ओके। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट नोड चेक करनी पड़ेगी, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस इफ के बाद एल्स लगाना पड़ेगा, ओके। एल्स में अब आगे मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे ये करना है कि मुझे एक नोड बना एक पॉइंटर बनाना है जो क्या करेगा, फर्स्ट नोड को पॉइंट करेगा,
PTR इक्वल टू हेड के, ओके okay, तो फर्स्ट नोड का एड्रेस किसके पास है, हेड के पास। देन दोस्तों यहाँ पे एक और नोड हमें एक और पॉइंटर बनाना पड़ेगा प्रीवियस के नाम से। अब प्रीवियस पॉइंटर क्या करेगा ये आपको बहुत जल्द समझ लग जाएगी, ओके okay? तो यहाँ मैंने दो पॉइंटर बनाए दोस्तों, एक पीटीआर के नाम से एक प्रीवियस के नाम से। तो मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा मैं क्या कहना चाहता हूँ, ओके okay? तो ये देखें ये मैंने दो पॉइंटर बना लिए हैं, ओके okay? एक का नाम मैंने रखा है प्रीवियस के नाम प्री के नाम से और एक का नाम रखा है मैंने पीटीआर के नाम से, ओके यहाँ तक क्लियर। अब पीटीआर के पास क्या है मैंने दोनों को हेड की, अब देखिए मैंने दोनों को क्या किया हेड की वैल्यू दे दी है, हेड के पास क्या है 100। तो असल में प्रीवियस के पास भी 100 आ चुका है और पीटीआर के पास भी 100 सेव हो गया। अब क्या कर रहे हैं ये दोनों क्या कर रहे हैं, अब दोस्तों प्रीवियस में भी किसको पॉइंट कर रहा है इस फर्स्ट नोड को, ओके और मेरा जो हेड पॉइंटर है ये भी किसको पॉइंट कर रहा है। अब मैं यहाँ से अरेजर यूज करके ये पहले अरेज कर दूँ, ओके इसके साथ नहीं जल्दी होगा इसके साथ जल्दी हो जाएगा, ओके देन उसके बाद हम यहाँ पे भी कर लेते हैं थोड़ा, ओके ओके अब हम दोबारा से नए सिरे से बनाते हैं। तो अब देखें अब हेड नोड के पॉइंट किस कनेक्शन किसके साथ है इसके साथ और इन दोनों का आपस में कनेक्शन है, ओके कनेक्शन बनेगा। अब देखें प्रीवियस भी किसको पॉइंट कर रहा है इसको, ओके तो देन प्रीवियस का भी कनेक्शन किसके साथ है क्योंकि ये प्रीवियस के पास क्या एड्रेस है 100 तो लिया था ये भी इसको पॉइंट कर रहा है और ये मेरा पीटीआर भी इसको ही पॉइंट आउट कर रहा है। अब देखें नेक्स्ट हमने करना क्या, नेक्स्ट हमने करना कि ये अब नेक्स्ट चलते हैं और वन बाय वन हर नोड को विजिट करते हैं पीटीआर की हेल्प से। अब देखें तो आप प्रीवियस को शुरू में लिख दें, आप प्रीवियस को यहाँ ले आएँ तो प्रीवियस को पहले लिखते हैं क्योंकि प्रीवियस पहले होता है पीटीआर बाद में है तो सिंपल पीटीआर ओके क्लियर। देन अब मुझे एक लूप चलानी है व्हाइल जो हर नोड को विजिट करेगी, ठीक है तो मैंने कहा जब तक पीटीआर की वैल्यू नॉट इक्वल टू नल की तब तक ये लूप चलती रही और हर नोड को विजिट करती जाए, ओके सिंपल यहाँ तक क्लियर। देन उसके बाद मुझे क्या करना है दोस्तों, अब मैं व्हाइल लूप के अंदर आया और मुझे करना क्या करना ये है कि मुझे पीटीआर की वैल्यू प्रीवियस को देनी पड़े करेगी क्योंकि प्रीवियस का मतलब क्या है जो प्रीवियस को पॉइंट करेगा और पीटीआर करंट नोड को पॉइंट किया करेगा, ओके देन अब मुझे करना क्या करना ये है मुझे सबसे पहले मुझे ये चेक करना है पीटीआर जिस नोड को पॉइंट आउट कर रहा है क्या उसके डाटा मेंबर की वैल्यू ये डाटा वाले वेरिएबल की वैल्यू क्या मेरी एन की वैल्यू से मैच करती है, ओके तो सिंपल ये देखना जरा गौर करना अब सिंपल, ओके तो मैं यहाँ पे क्या करूँ करने वाला हूँ तो मैंने कहा कि इफ चेक करो क्या जो मेरा पीटीआर है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि देखें आप प्रीवियस को आप हेड की वैल्यू भी दे सकते हैं और कुछ बच्चे के करेंगे वो पीटीआर को जो नेक्स्ट वेरिएबल की वैल्यू देंगे मीन प्रीवियस जिसको पॉइंट कर रहा है या हेड जिसको पॉइंट कर रहा है उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस की उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड वाले की वैल्यू क्योंकि ऑलरेडी अगर आप पीटीआर को भी फर्स्ट की ही वैल्यू देंगे तो फिर क्या होगा भला फर्स्ट तो ऑलरेडी हम चेक करके आ चुके हैं इस इफ की कंडीशन के साथ, ये देखें इस इफ की कंडीशन के साथ ये जो इफ की कंडीशन थी इसने ऑलरेडी फर्स्ट की वैल्यू चेक कर दी हुई है तो अब हम दोबारा तो नहीं चेक करेंगे, अब दोबारा किसको चेक करेंगे कि सेकंड नोड को, ओके तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा सेकंड नोड पे पीटीआर को सेकंड नोड पे लेके जाना पड़ेगा और प्रीवियस को फर्स्ट नोड पे लेके आना पड़ेगा। तो मैंने प्रीवियस को 100 दे दिया और पीटीआर को न्यू एड्रेस दिया किसका 200। तो सिंपल अब आपको मैं जरा इजी और कर देता हूँ आपके लिए, ओके तो सिंपल आप देखें जरा तो मैंने क्या किया मैंने यहाँ पे ले आया हूँ 200 और प्रीवियस के पास क्या है 100। अब पीटीआर किसको पॉइंट कर रहा है पीटीआर पॉइंट कर रहा है किसको इस नोड को, ओके अब यहाँ तक क्लियर है आपको, ओके तो पीटीआर इसको पॉइंट कर रहा है जैसे ही मेरा पीटीआर इसको पॉइंट कर रहा है अब क्या होगा अब बोला पीटीआर मैंने कहा पीटीआर जिसको भी पॉइंट कर रहा है अगर पहले ये वेरीफाई करो कि आप पीटीआर नॉट इक्वल टू नल के यस तो पीटीआर वाकई नल नहीं है, ओके तो उसके पास कोई ना कोई एड्रेस है जो एड्रेस है मैंने कहा उसके पास जाओ और इफ चेक करो क्या जो मेरी एन की वैल्यू है जो मेरा एन वेरिएबल है उसकी जो वैल्यू क्या वो इक्वल टू है कि इसके पीटीआर जिसको पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ उसके अंदर जो डाटा वाला मेंबर है ओके उसे चेक करो अगर तो ये इक्वल है तो फिर मुझे क्या करना है मुझे करना दोस्तों ये है कि इस सेकंड नोड को करना डिलीट इस सेकंड नोड को क्या करना है डिलीट करना लेकिन इससे नेक्स्ट वाली नोड का एड्रेस किसको देना है इस नोड को क्योंकि सारी बात है। अब जरा गौर करें अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई और नई नोड भी होती है फॉर एग्जाम्पल हम एक और नोड बना लेते हैं ओके यहाँ पे ओके एक मैंने नई नोड बनाई ताकि आपको कंसेप्ट और क्लियर हो।
ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल ये इसका डाटा वाला मेम्बर है डाटा, और ये इसका नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाला मेम्बर है नेक्स्ट अंडरस्कोर एड वाला मेम्बर है। ओके यहाँ तक क्लियर। देन फॉर एग्जाम्पल इसके पास है 30 ओके, और यह लास्ट नोड है इसके पास एड्रेस क्या होगा नल, और इसके पास एड्रेस इसका क्या है 300 ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब क्या होगा इस नोड के पास इस नोड का एड्रेस होगा, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं नल की जगह क्या 300 ओके, तो यहाँ आ जाएगा एड्रेस 300। तो इस नोड का लिंक इसके साथ हो चुका है ओके, इसके साथ जुड़ चुकी है। अब मुझे क्या करना है दोस्तों, अगर फॉर एग्जाम्पल अब देखिए मेरी वैल्यू किसके साथ मैच कर गई, या पीटीआर जिसको पॉइंट कर रहा है उसके डाटा वाले वेरिएबल के साथ, तो आप देखिए मैच कर गई ये वाली वैल्यू जब की मैच, तो मुझे क्या करना पड़ेगा इस नोड को यहाँ पे करना डिलीट। तो जब दोस्तों ये नोड डिलीट होगी दरमियान में से, ये नोड जब होगी डिलीट, तो मुझे असल में होगा क्या कि फिर इस नोड का कनेक्शन किसके साथ मुझे बनाना पड़ेगा इसके साथ। तो ये कैसे बनेगा, ये ऐसे बनेगा कि इसके लिए मुझे एक पॉइंटर बनाना पड़ेगा जो प्रीवियस नोड को पॉइंटर कर रहा होगा, और एक पॉइंटर जो करंट नोड को पॉइंटर कर रहा होगा। अब करंट नोड का जो पॉइंटर जो करंट नोड को पॉइंट कर रहा है उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस के पास क्या नेक्स्ट नोड का एड्रेस है, तो मैं वो एड्रेस उठा के इसको दे दूंगा प्रीवियस पॉइंटर के नोड के नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाले वेरिएबल को। तो यही मुझे यहाँ पे करना था। अब मुझे यही इसलिए मैंने दोस्तों यहाँ पे दो वेरिएबल बनाया, एक वो जो प्रीवियस को पॉइंटर कर रहा है, एक वो जो करंट को पॉइंटर कर रहा है। अब मुझे क्या करना है जो प्रीवियस मेरा जो प्रीवियस पॉइंटर है जो मेरी प्रीवियस नोड को पॉइंटर कर रहा है उसके इस नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस को मुझे क्या करना है, मुझे इक्वल करना किसके इस करंट नोड के नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस की वैल्यू के साथ। क्यों, क्योंकि ये 300 जब आएगा यहाँ पे तो ऑटोमेटिकली ये वाली इस नोड का कनेक्शन किसके साथ हो जाएगा इस नोड के साथ ऑटोमेटिकली। तो यही यहाँ पे मैं करूँगा, मैंने कहा जो मेरा प्रीवियस वेरिएबल है वो जिसको पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जो नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाला डाटा मेंबर है उसको इक्वल कर दो किसके पीटीआर जिसको भी पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ। क्यों, क्योंकि इस नोड का एड्रेस उठा के इसको देना, तो इस नोड का एड्रेस किसके पास है इस करंट नोड के नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस के पास, तो करंट नोड का एड्रेस किसके पास है पीटीआर के पास। मैंने कहा पीटीआर जिसको पॉइंट कर रहा है उसके अंदर जाओ, उसके अंदर जाके ये जो नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस वाला वैल्यू है ये उठा के इसको दे दो इस प्रीवियस पॉइंटर की नोड को ओके। तो ये देखिए ये कोड आपका कंप्लीट हो गया। अब देन मुझे क्या करना है, देन मुझे एक मैसेज डिस्प्ले करवाना है, नोड इज डिलीटेड, यहां तक क्लियर ओके। उसके बाद मुझे ये करना है दोस्तों कि मुझे काउंट की वैल्यू को इंक्रीमेंट करना है काउंट प्लस प्लस। उसके बाद एक और काम भी करना है, वो ये कि मुझे डिलीट करना है किसको PTR को, क्योंकि अब मुझे क्या डिलीट करनी है, अब ये नोड ये काम मेरा हो गया क्योंकि मैंने इसका कनेक्शन बना लिया इसके साथ, अब मुझे कोई फिक्र नहीं है, अब मुझे इस नोड की कोई टेंशन नहीं है, अब मैं नोड इसको डिलीट कर सकता हूँ ना। तो सिंपल आप क्या करो, क्या लिखोगे यहाँ पे डिलीट करो किसको, अब डिलीट आपने किसको करना है इस नोड को, तो इस नोड का एड्रेस किसके पास है PTR के पास, वो आप क्या करो PTR को डिलीट कर दो ओके। तो सिंपल डिलीट PTR ओके, यहाँ तक क्लियर। अब जरा गौर करना दोस्तों, अब जब आप अगर फॉर एग्जाम्पल यहाँ तक करके छोड़ देते हो, अब नेक्स्ट में आपने क्या करना है इफ़ की कंडीशन के बाद आपने ये करना है कि आपने अगर फॉर एग्जांपल ये वैल्यू मैच नहीं करती है तो आपने नेक्स्ट नोड पे विजिट करना है। तो नेक्स्ट नोड पे कैसे जाएंगे आप, नेक्स्ट नोड पे फॉर एग्जांपल ये वैल्यू मैच नहीं करती है, तो अगर वैल्यू मैच नहीं करती है तो मुझे क्या करना पड़ेगा PTR को इस नोड पर लेके जाना पड़ेगा ओके, और प्रीवियस को इस नोड पर लेके जाना पड़ेगा। तो ये कैसे होगा, ये ऐसे होगा दोस्तों कि सिंपल मैं क्या करूँगा, मैंने कहा जो मेरा प्रीवियस वेरिएबल है उसको इक्वल कर दो किसके PTR के, क्योंकि क्यों बोला क्योंकि PTR मुझे प्रीवियस को कहाँ लेके आना नेक्स्ट नोड पे इस नोड पे, तो इस नोड को कौन पॉइंट आउट कर रहा है PTR, तो सिंपल मैंने PTR की वैल्यू किसको दे दिया है प्रीवियस को दे दिया। और अब मैंने क्या करना है, अब मैंने PTR को इक्वल करना है किसके PTR के नेक्स्ट अंडरस्कोर ऐड के। तो ये इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि PTR जिसको पॉइंट कर रहा है उसके नेक्स्ट अंडरस्कोर एड्रेस के पास क्या है नेक्स्ट नोड का एड्रेस, तो ये किसको मिल जाएगा PTR को मिल जाएगा, तो ऑटोमेटिक PTR के पास नई वैल्यू आ जाएगी 300 ओके, यहाँ तक क्लियर। तो ये देखें ये सारा वर्किंग पूरी हो जाएगी। लेकिन आप मुझे ये बताओ फॉर एग्जाम्पल अगर ये वैल्यू मैच कर जाती है, अगर वैल्यू कर जाती है मैच, तो आपको पता है ये कंडीशन चल जाएगी, चलने के बाद ये क्या होगा डिलीट करेगा PTR को, PTR जैसे होगा डिलीट तो क्या होगा भला होगा ये इफ कंडीशन जब चलेगी तो ये PTR भी डिलीट हो जाएगा और ये नोड भी यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तब जब दोस्तों ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी डिलीट, तो देन फॉर एग्जांपल हम फर्ज करते हैं कि अभी नोड अभी मजीद बाकी हैं
अभी नोट मजीद बाकी है, तो क्या होगा भला ये वाला कोड कुछ कुछ होगा इस इफ कंडीशन से बाहर है, तो ये वाला कोड जब चलेगा तो चलने के बाद ये आगे चेक करेगा पीटीआर की वैल्यू उठाएगा और किसको देने लगेगा प्रीवियस को। तो आपको पता है जब ये वैल्यू उठाने के लिए मेमोरी में आएगा आगे चेक करेगा पीटीआर की वैल्यू उठाने के लिए, तो पीटीआर तो ऑलरेडी डिलीट हो चुका है और ये नोट भी डिलीट हो चुकी है, तो वहाँ पर एरर जनरेट होगा। जैसे ही एरर आएगा तो आपका कोड वहाँ पर स्टिल रुक जाएगा, कंटिन्यूसली रुका रहेगा और आप परेशान हो जाओगे पता नहीं क्या होगा मेरे कोड को। तो असल में हुआ ये था कि आपने पीटीआर को कर दिया डिलीट, तो जैसे ही आपने किया पीटीआर को डिलीट देन बाहर में आके आपने क्या किया, आपने एक अच्छा काम नहीं किया, आपने पीटीआर को डिलीट करने के बावजूद बाहर आके कोड रन कर दिया। तो दोस्तों जब इस तरह की सिचुएशन हो ना तो हम क्या करते हैं, हम कहते हैं जैसे ही पीटीआर डिलीट हो तो फौरन से मेरे प्रोग्राम को ब्रेक कर दो। ब्रेक करने से मुराद कि जिस लूप जिस बॉडी के अंदर मेरा इस वक्त खड़ा ना मेरा जिस लूप के अंदर मीन मेरा ये कंपाइलर खड़ा है उस लूप से बाहर आ जाओ जल्दी से, ओके। क्यों? क्योंकि मैं पीटीआर को डिलीट कर चुका हूँ। तो इस सिचुएशन में आपने ये करना होता है कि सिंपल ब्रेक करना होता है अपने सिस्टम को ताकि वो इस कोड को दोबारा रन ना कर सके, ओके। क्योंकि अगर उसने इसको रन किया तो पीटीआर जब उसे मिलेगा ही नहीं तो ऑटोमेटिक एरर जनरेट होगा। तो इस तरह आप ये ब्रेक का फंक्शन हर जगह हर उस जगह पर लगा सकते हैं जहाँ पर आपकी इफ की कंडीशन वाइल लूप के अंदर लगी होगी। जैसे हमने अपडेट के अंदर भी ये इफ की कंडीशन लगाई थी, तो आप यहाँ पर भी ये इफ की कंडीशन के बाद ये लगा सकते हो कि जैसे ही उसे कोई चीज़ वो अपडेट करे तो साथ ही क्या कर दे मेरी चीज़ को ब्रेक कर दे ताकि उसे नेक्स्ट टाइम ये लूप चलाने की जरूरत, क्योंकि जब मैंने एक चीज़ अपडेट करी थी वो मैंने अपडेट कर दी तो अब मुझे लूप चलाने की दोबारा जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट मैं कर रहा हूँ अपना, ओके। तो सिंपल इसे बचने के लिए टाइम वेस्ट किए बगैर हम क्या करते हैं ब्रेक का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये चीज़ होती है। तो अब सिंपल तो ये देखें ये हमारा कोड बिल्कुल कंप्लीट हो गया। अब लास्ट में मुझे एक चीज़ चेक करनी है, वो क्या कि मुझे इस एल्स की बॉडी से आना बाहर, मीन इस एल्स की बॉडी से आना बाहर, इस एल्स की बॉडी से बाहर आके मुझे एक चीज़ लास्ट में चेक करनी है। इफ चेक करो कि क्या जो काउंट की वैल्यू है क्या वो इक्वल टू है ज़ीरो के, अगर तो ऐसी बात है रिकॉर्ड नॉट फाउंड सिंपल या ना क्लियर देन नेक्स्ट, ओके। तो ये ऑलमोस्ट हमारा सारा कोड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, ओके। तो आई होपफुली आपको समझ आई होगी दोस्तों। तो ये देखें या ना क्लियर है, ओके। अब हम इसको कंपाइल एंड रन करते हैं और देखते हैं जी क्या फ़र्क आता है हमारी ऊपर। तो ये देखें फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सबसे पहले सिक्स प्रेस किया एंटर हिट किया, देखें लिंक लिस्ट इज़ एम्प्टी, ओके। हम चलते हैं फर्स्ट प्रेस किया एंटर हिट किया तो ये देखें वैल्यू मैंने वैल्यू दी नेस देन दूसरी 20 देन फिर 30 देन फिर 10 सॉरी ये तो एग्जिस्ट नहीं करता 1 और फिर हम देते हैं 10 फिर 1 और फिर 20, ओके। यहाँ तक क्लियर। अब हम डिस्प्ले करते हैं तो देखते हैं कितनी नोड है। तो दोस्तों हमने नोड बनाई है 1 2 3 4 5 नोड बनाई है जिसमें कौन कौन सी वैल्यू 10 20 30 10 एंड 20, ओके। 10 20 30 तीन तरह की वैल्यूज हमारे पास अवेलेबल हैं, ओके। देन हम चलते हैं और जाके डिलीट करते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल ये देखें पहले मैं आपको फर्स्ट नोड डिलीट करके दिखाता हूँ, ओके। तो मैंने सिक्स प्लस किया एंटर हिट किया तो फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट नोड के पास वैल्यू क्या 10, तो मैं 10 एंटर हिट किया तो ये एंटर हिट किया देखें वो आपको कह रहा है नोड इज डिलीटेड कि आपकी फर्स्ट नोड सक्सेसफुली डिलीट हो चुकी है। तो अब हम चलते हैं और जाकर डिस्प्ले के अंदर देखते हैं क्या बाकी फर्स्ट नोड डिलीट हुई है। येस दोस्तों वो देखें बूम गाइज देखें पहली अगर नोड की वैल्यू क्या थी 10 तो देखें 10 ऑलरेडी डिलीट हो चुकी है। अब सिर्फ आपकी 4 नोड है 1 2 3 एंड 4, ओके। तो बूम गाइज अब हम कोई और वैल्यू डिलीट करते हैं। मैं सिक्स प्लस किया एंटर हिट किया तो फॉर एग्जाम्पल आप 30 डिलीट कर दो, ओके। तो ये एंटर हिट किया नोड इज डिलीटेड देन आप जाके दोबारा चेक करो डिस्प्ले करके तो ये देखें दोस्तों 20 10 एंड 20 सिर्फ तीन वैल्यूज रह गई हैं। अब हम दोबारा डिलीट करते हैं और 20 डिलीट कर देते हैं नोड इज डिलीटेड देन दोबारा डिलीट करते हैं और 10 डिलीट कर देते हैं, ओके नोट इज डिलीटेड। अब सिक्स पे जाते हैं और हम डिलीट करते हैं 30 तो कहता है रिकॉर्ड नॉट फाउंड कि ये 30 मुझे नोट किसी भी नोट की वैल्यू 30 नहीं है, ओके। तो हम जाके देखते हैं हमारे पास कौन कौन सी वैल्यू अवेलेबल है। मैंने 2 प्रेस किया एंटर हिट किया देखें दोस्तों सिर्फ एक ही नोट रह गई है कौन सी जिसके पास क्या वैल्यू 20। अब हम चेक करते हैं दोस्तों क्या अगर हम ये नोट डिलीट कर दें तो क्या हमारी लिंक लिस्ट एम्प्टी हो जाएगी, ओके। अगर तो एम्प्टी हो जाएगी इसका मतलब हमारा सॉफ्टवेयर बिल्कुल ठीक है, ओके। तो ये देखें तो ये मैं सिक्स पे गया और ये मैं 20 डिलीट किया तो देखें नोट इज डिलीटेड। अब क्या हुआ है अब
एक ही नोड थी वो भी डिलीट हो गई है, अब हेड नोड के पास क्या आ चुका है, नल आ चुका है, मीन अब लिंक लिस्ट के अंदर कोई भी नोड नहीं है। अब देखें जैसे मैंने 6 प्रेस किया, एंटर हिट किया, देखें लिंक लिस्ट इज एम्प्टी, कि आपकी लिंक लिस्ट खाली हो गई है। तो बूम गाइज, 7 प्रेस किया, एंटर हिट किया, सॉफ्टवेयर टर्मिनेट कर गया। तो आई होपफुली आपको ये मेरा प्रोजेक्ट सिंगल लिंक लिस्ट का बहुत अच्छा लगा होगा, जिसके अंदर मैंने स्टेप बाय स्टेप दोस्तों आपको हर चीज़ समझाई और प्रॉपर एक ये देखें फॉर्मेट, पूरा प्रोजेक्ट का फॉर्मेट बना के दिखाया आपको। ओके तो दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ बेल के आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और डब्ल्यू लिंक लिस्ट स्टार्ट करेंगे, तब तक अल्लाह हाफिज़।